दोस्तों, अगर आप लोग भी कोई भी मोटरसाइकिल या कार खरीद रहे हैं और आप लोग परेशान हैं कि कहीं हम जो गाड़ी या मोटरसाइकिल खरीद रहे हैं इसके ऊपर कोई एफआईआर तो नहीं, क्या ये मोटरसाइकिल कहीं सस्पेंड तो नहीं या गाड़ी सस्पेंड तो नहीं, तो इसका आप लोग स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। इस स्टेटस चेक करने के दो तरीकाकार हैं। एक तरीकाकार है कि आप ट्रैफिक पुलिस के ऑफिस में चले जाएं, उधर से आप लोग उनको गाड़ी का नंबर बताएं, व्हीकल नंबर, वो आपको उसका स्टेटस बता देंगे। दूसरा तरीका ये है कि पहले आप पंजाब पुलिस की ऐप से चेक कर सकते थे, अब इन्होंने ई पे पंजाब की ऐप में भी इस सहूलत को ऐड कर दिया है। दोस्तों, आप लोगों ने सबसे पहले जो है ऐप को ओपन करना है, इस पे आप लोगों ने अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप लोगों को इधर ट्रांसफर ऑफ मोटर व्हीकल का ऑप्शन नजर आ रहा होगा सेकंड नंबर पे, आप लोगों ने इसके ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों, आप लोगों को इधर नजर आ रहा है टाइप व्हीकल नंबर, आपने इधर उस गाड़ी का नंबर लिख लेना है। नंबर लिखने के बाद आप लोगों ने आगे सर्च के ऊपर क्लिक कर देना है। ये देख लें दोस्तों, इसका स्टेटस आया है व्हीकल स्टेटस सस्पेंडेड इज नॉट वैलिड। ये ओनर की तरफ से मोटरसाइकिल सस्पेंड यानी ब्लॉक हो चुकी है। दोस्तों, इस तरह अगर इसके ऊपर कोई भी एफआईआर होगी, कोई भी एक्टिविटी होगी, तो ये आपको इधर स्टेटस में बता देगा। दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसी लगी है आपने कमेंट में लाजमी बताना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है।